ਕਿੱਦਾਂ ਘੈਂਟ ਹੋ ਸਾਰੇ ਰਾਤ ਕਾ ਸਟੇ ਮੈਨੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਕੀਆ ਥਾ ਲੇਕਿਨ ਰਾਤ ਕੋ ਠੰਡ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗੀ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਯੇ ਪਹਿਨ ਕੇ ਸੋਇਆ ਥਾ ਔਰ ਸਿਰਫ ਸਿੰਪਲ ਇੱਕ ਰਜਾਈ ਲੈ ਕੇ ਸੋਇਆ ਥਾ ਲੇਕਿਨ ਬਾਅਦ ਮੇ ਕਿਆ ਹੁਆ ਇਤਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਠੰਡ ਹੋ ਗਈ ਇੱਕ ਰਜਾਈ ਲੈਣੀ ਪੜੀ ਇੱਕ ਕੰਬਲ ਲੈਣਾ ਪੜਾ ਔਰ ਮੁਝੇ ਐਟ ਲਾਸਟ ਇੱਕ ਜੈਕਟ ਜੋ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੂੰ ਵੋ ਵੀ ਪਹਿਨ ਕੇ ਸੋਣਾ ਪੜਾ ਰਾਤ ਕੋ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਠੰਡ ਥੀ ਇਸ ਵਕਤ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਤਗੜਾ ਸੂਰਜ ਨਿਕਲਾ ਹੋਇਆ ਲੇਕਿਨ ਜੈਸਾ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ ਵਲੋਗ ਮੈਂ ਬੋਲਾ ਥਾ ਕਿ ਆਪਕੋ ਯਹਾਂ ਸੇ ਸਨਰਾਈਜ਼ ਦਿਖਾਏਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਜਬ ਮੈਂ ਸੁਬਹਾ 5:30 ਸੇ ਲੈ ਕੇ 6 ਵਜੇ ਤੱਕ ਮੈਨੇ ਭੀੜ ਗਈ ਤਾਂ ਪੂਰੇ ਬਾਦਲ ਥੇ ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਸਭ ਕੋ ਸਨਰਾਈਜ਼ ਦਿਖਾ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਲੇਕਿਨ ਬਨੇ ਆਪਕੋ ਮਿਲਕੀ ਵੇ ਗਲੈਕਸੀ ਦਿਖਾਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਰਾਤ ਕੋ 2 ਵਜੇ ਤੱਕ ਮਿਹਨਤ ਕੀਆ ਜਿਸ ਤਰਫ ਮਿਲਕੀ ਵੇ ਗਲੈਕਸੀ ਦਿਖ ਰਹੀ ਥੀ ਪਰ ਯੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕਹਤਾ ਹੂੰ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾ ਰਹੇ ਸਮਝ ਲਓ ਕੌਨ ਸਾ ਜ਼ੋਰ ਆਪੀ ਗਈ ਔਰ ਫੋਟੋ ਬਹੁਤ ਕਲੀਅਰ ਆਈ ब्रेकफास्ट कर लिया है अब कॉफी लेकिन एक बात सोच के बड़ा हैरान हूँ वही है हैरान हूँ इस वक्त चंडीगढ़ में है 44 डिग्री सेल्सियस और वहाँ पे इस वक्त लोग बाहर धूप में निकल भी नहीं पा रहे होंगे और यहाँ पे हम ऐसे धूप सेक रहे हैं जैसे सर्दियाँ हो रही हों सेम सूरज जगह अलग ਓਕੇ ਜੀ ਲੈ ਕੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਨਾਮ ਨਿਕਲ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਕੈਂਪਸ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਸਟੋਪ ਹੈ ਹਿੱਕਿਮ ਜੋ ਕਿ ਹੈ ਵਰਲਡ ਹਾਈਐਸਟ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਔਰ ਮੈਂ ਇਨਸੇ ਪਲਾਨ ਇਸ ਲਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਾ ਹੁਆ ਕਿ ਪੂਰੇ 9 ਦਿਨ ਕਾ ਪਲਾਨ ਕਿਆ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਹਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਮੇਰੇ ਲਈ ਇੱਕ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਹੋ ਹਾਂ ਵੀ ਅੱਜ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਇਹ ਅਭੀ ਜਹਾਂ ਸੇ ਹਮਨੇ ਪੈਟਰੋਲ ਡਲਵਾਇਆ ਹੈ ਵੋ ਹੈ ਇੰਡੀਅਨ ਆਇਲ ਕੀ ਵਰਲਡ ਹਾਈਐਸਟ ਰਿਟੇਲ ਆਊਟਲੈਟ ਜੋ ਕਿ ਸੀ ਲੈਵਲ ਸੇ ਹੈ 3,740 ਮੀਟਰ ਅਬ ਜੋ ਪਹਾੜ ਆਪਾਂ ਚੜ੍ਹ ਰਹੇ ਥੇ ਉਸਕੇ ਟੋਪ ਪੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਔਰ ਵੋ ਜੋ ਸਾਹਮਣੇ ਵਿਊ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜੋ ਸਾਹਮਣੇ ਘਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਵੋ ਯਹਾਂ ਸੇ ਹੈ ਕਾਜ਼ਾ ਕਾ ਵਿਊ ਔਰ ਯੇ ਰਹੀ ਹਮਾਰੀ ਨਦੀ ਔਰ ਜੋ ਯੇ ਰਸਤਾ ਹੈ ਯੇ ਮੁਝੇ ਖਾਰਦੁੰਗਲਾ ਕੀ ਯਾਦ ਦਿਲਾ ਰਹਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਖਾਰਦੁੰਗਲਾ ਜਾਓ ਤਬ ਵੀ ਐਸੇ ਹੀ ਇੱਕ ਤੁਮ ਜ਼ਿਗਜ਼ੈਗ ਪੈਟਰਨ ਮੇਂ ਉੱਪਰ ਚੜ੍ਹਤੇ ਹੋ ਯੇ ਹੈ ਸਾਰਾ ਨੀਚੇ ਕਾਜ਼ਾ ਕਾ ਵਿਊ ਔਰ ਵੋ ਜੋ ਕੈਂਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਉਸ ਕੈਂਪ ਮੇਂ ਆਪਾਂ ਠਹਿਰੇ ਥੇ ਅਭੀ ਆਪ ਪਹੁੰਚੇ ਹੈ ਹਿੱਕਿਮ ਵਰਲਡ ਹਾਈਐਸਟ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਯਹਾਂ ਪੇ ਕੋਈ ਨੈਟਵਰਕ ਨਹੀਂ ਆਤਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਤਾ ਈਵਨ ਕਿ ਜੋ BSNL ਕਾ ਨੈਟਵਰਕ ਆਤਾ ਹੈ ਪ੍ਰੀਪੇਡ ਵੋ ਵੀ ਯਹਾਂ ਸੇ ਕੁਛ 10 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਨੀਚੇ ਤੱਕ ਹੀ ਆਤਾ ਯਹਾਂ ਪੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਆਤਾ ਯਹਾਂ ਪੇ ਓਨਲੀ ਮੋਡ ਆਫ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਵੋ ਹੈ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਕਿ ਯਹਾਂ ਪੇ ਆਕਸੀਜਨ ਕਾ ਲੈਵਲ ਕਮ ਹੈ ਇਸਕੇ ਕਾਰਨ ਅਗਰ ਤੁਮ ਹਲਕੀ ਸੀ ਵੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਰੀ ਜੋ ਸਾਹ ਹੈ ਵੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੜ੍ਹ ਜਾਤੀ ਹੈ ਮੈਨੇ ਲਏ ਹੈ 3 ਪੋਸਟਕਾਰਡ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਕੋ ਭੇਜੇਂਗੇ ਘਰ ਪੇ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਭੇਜੇਂਗੇ ਸਰੀ ਕੋ ਯਹਾਂ ਸੇ ਔਰ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਭੇਜੇਂਗੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਕੋ ਮੈਲਬਰਨ ਮੇਂ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਥਾਪੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਹੂ ਸੈਂਡਸ ਪੋਸਟਕਾਰਡ ਵਿਦਾਊਟ ਪਿੰਨ ਕੋਡ ਇਸਨੇ 4 ਪੋਸਟਕਾਰਡ ਲੈ ਲਈਏ ਔਰ ਸਭ ਕੁਝ ਮੈਸੇਜ ਵਗੈਰਾ ਲਿਖ ਲਿਆ ਜਿਸ ਪੇ ਐਡਰੈਸ ਭੇਜਣਾ ਉਨਕੇ ਪਿੰਨ ਕੋਡ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਨਕੋ ਓਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿੱਧਰ ਨਾ ਅਸੀਂ ਦੱਸਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲਾ ਪੋਸਟਕਾਰਡ ਪੇਰੈਂਟਸ ਕੇ ਲਈ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਲਿਖ ਲਿਆ ਅਬ ਸਰੀ ਕੇ ਲਈ ਐਂਡ ਦੈਨ ਭਾਈ ਕੇ ਲਈ मैसेजेस लिख लिए हैं अब यहाँ पे स्टैंप लगानी होती है अभी हम निकले हैं हिक्किम से लांगजा की ओर एंड रास्ता जैसे जैसे जा रहे हैं वैसे वैसे और ज़्यादा ख़राब होता जा रहा है वो जो सामने विलेज है वो है हमारा लांगजा विलेज लांगजा पाए हैं जो ये बुद्ध जी की मूर्ति बनी है उसको देखने के लिए ये बहुत फेमस है तो काफी होती होगी -15-20 और जो ये घरों के ऊपर घास रखी हुई है ये क्यों रखी हुई है अच्छा सर्दी के लिए भी बचा रहे हो जानवरों के लिए अच्छा चलो ठीक है भाई यहीं पे रहते हो यहीं पे रहता है यहीं पे छुट्टियों में घर जाते हैं अच्छा ये तुम्हारे लिए क्या हॉस्टल है हॉस्टल स्कूल तो अभी हम आए हैं यहाँ की बहुत ही फेमस मोनेस्ट्री है की मोनेस्ट्री वहाँ पे ये सारे स्टूडेंट्स पढ़ते हैं क्या पढ़ते हो आप लोग हैं बोटी मतलब क्या तिब्बतन लैंग्वेज अच्छा बोटी तिब्बतन लैंग्वेज को बोटी कहते हैं
हम लोग यूजुअली हम स्पीति ये क्या हो रहा है ये जी ये क्या हो रहा है ये हम लोग पूजा कर रहे हैं पूजा कर रहे हैं जी थैंक यू सर ये यहाँ की स्पेशल चाय है क्या कहते हैं इसको हर्बल टी तो ये है अपनी हर्बल टी यहाँ पे आओ तो ये इससे भी इनका एज अ वेलकम ड्रिंक लेते हैं वैसे मनस्त्री 11th सेंचुरी में बना हुआ है 1008 से 1064 के बीच में तो उस समय डोमतो निम्बुचिन जी ने बनाए हुए हैं अच्छा तो यहाँ पे जो ये बच्चे खेल रहे हैं वो यहाँ पे पढ़ते हैं हाँ जी स्टूडेंट है यहाँ पे 150 प्लस स्टूडेंट होके अच्छा अच्छा मैट्रिक तक तो गवर्नमेंट की शिक्षा दी जाती है उसके बाद अच्छा। जो बुद्धिज्म तांत्रा बुद्धिज्म फिलोसफी वो पढ़ाई जाते हैं अच्छा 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 तो वो जो यहाँ पे हमले वगैरह हुए थे वो क्या वो तो बहुत पहले लगभग 11th सेंचुरी में ही होगा मंगोलियन उन्होंने अटैक किए हुए हैं वो जो आपने लगाया खिड़की लकड़ी हाँ लकड़ी के ऊपर क्या वो घास फूस की तरह उसको लकड़ी कहते हैं एक लकड़ी होता है किस्म का उसे हम शिंग पैमा कहते हैं वो डिजाइन के लिए भी लगाए जाते हैं और वॉल्स को प्रोटेक्ट करते हैं बर्फ बारिश और स्पीति के हर घर में वो तीन ये कलर्स लगाए होते हैं ब्लैक रेड और वाइट अच्छा ये आई का सिंबल होता है और नेगेटिव एनर्जी से प्रोटेक्ट करते हैं अभी जो ये चीज खा रहे थे एक्चुअली मेरी ये इनका डिनर है 12 बजे लंच करते हैं 8 बजे ब्रेकफास्ट करते हैं अब इसके बाद कुछ नहीं मिलेगा और जो ये चीज़ खा रहे हैं उसे कहते हैं कॉमिक दाल जो बच्चे यहाँ हॉस्टल में पढ़ते हैं ये उनकी कंटीन तो सारा दिन इतने पड़े रहने चलो ठीक है फिर बाय लापा चलना चंडीगढ़ हमारे साथ देख ले अब आप जा रहे हैं दुनिया के सबसे हाईएस्ट ब्रिज पे अभी आप पहुंचे हैं चिचम ब्रिज जो कि दुनिया का सबसे ऊंचा ब्रिज है इसकी जो ऊंचाई है वो है 150 मीटर्स और ये सी लेवल से जहाँ पे बना है वो है 4100 मीटर के आसपास और इसको बनाने में जो खर्चा आया था वो आया था 485 लाख रुपए अब आप अगर ब्रिज से खड़े होके नीचे देखें तो ये कुछ ऐसा नज़ारा दिखता है बहुत ज़्यादा गहराई कितनी शांति है ना सिर्फ पानी की आवाज़ आ रही है दैट्स इट हवा की आवाज़ आ रही है पानी की आवाज़ आ रही है ये कोई गांव हो गया ऊपर अपना इतना तगड़ा व्यू हो गया ये अपना चीचम ब्रिज हो गया नीचे KTM होगी वाह यार वाह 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 लोग ऐसे आते हैं बस साइड में अपना कैंप लगा लेते हैं गाड़ी साइड में खड़ी है पूरा अपना घर से कैंप वगैरह लेके आए हुए हैं पूरी टूर दिल्ली के बंदे हैं दिल्ली का नंबर है गड्डी का ये है असली मज़ा एडवेंचर करने का लेकिन फिर इसके साथ साथ आपकी प्लानिंग पूरी प्रॉपर होनी चाहिए टाइम हो रहा है 8:55 और रोशनी देखो कितनी है ये है अपना आज का टेंट आज का स्टे यहाँ पे करेंगे लेकिन 2-3 चीज़ें हुई हैं वो ये भी है कि हमारे पास थोड़ा सा कैश क्रंच हो गया हमारे पास कैश कम है और यहाँ पे कोई ATM चल नहीं रहा ऊपर से सैटरडे संडे है बैंक सैटरडे संडे कैश डालता नहीं है अब इसका सलूशन क्या निकालेंगे वो सुबह ही पता चलेगा दूसरा क्या है कि अब हमें जाना है कल चंद्रताल लेक वहाँ का रास्ता बिल्कुल बंद है और वहाँ पे बाइक्स वगैरह बिल्कुल नहीं जा सकती हैं अब उसके लिए हमें किसी ने एडवाइस किया कि तुम कार हायर कर लो लेकिन कैश कहाँ से लेके हैं तो अभी प्रॉब्लम्स में फंसे हुए हैं लेकिन इनका क्या सलूशन निकलता भी है या नहीं निकलता वो पता चलेगा अगले ब्लॉग में तो ये था अपना आज का ब्लॉग पसंद आया लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब लिप्स फट गए हैं जितनी मर्जी वैसलीन लगा लो कोई फ़ायदा नहीं चलो फिर